Hello my dear students, how are you all? I hope you will fine and I welcome you to the computer class for class 4th. And today we are going to start the first lesson, that is input and output devices. So without wasting time, let's get started. Okay, so in this lesson we will be studying the computer and its function. Okay, we will be studying the computer and its functioning. Then we will see the input devices. Then we will see output devices, and then we will see the processing devices. Okay, so all these things we are going to study in this lesson. Okay, yes. So first of all, the computer system. So what is a computer system? So a computer system or a computer is an electronic device, okay, which perform many tasks. Okay, it perform various tasks. We can type something, we can listen the song, we can see any audio video, okay, we can search something, we can browse with the help of Google Chrome, okay, we can take out the print, okay, and we can take out the scanner, okay, yes, so many tasks we can perform with the help of computer, okay. So computer ke help se bahut sare hum log karya kar sakte hain, kaam kar sakte hain, okay, yes. So it is a multitasking device, okay, bahut sare kaam karne wale device hai, multitasking device, okay, yes. So where it is used? It is used at many places like shops, like school, like hospital, like banks, like airport, like railway station, okay, offices, come in companies, okay, almost everywhere nowadays it is used, okay, yes. So how we can say what is a computer? So a computer is an electronic device that accept data and instruction given by user, okay, it given by user and processes them accordingly and give the meaningful result. What is mean by this? Okay, suppose this is the computer. It will not perform like this. ये ऐसे ही कुछ भी काम नहीं करेगा ना. Yes. For that it needs some instruction. उसके लिए कुछ उसको order चाहिए. तो हमने इसमें song, हमने file को open किया और उसमें song पे click किया. मतलब हमने उसको instruction दिया. हम user हैं, ठीक है. हमने इस पर song पे click किया तो क्या होगा, ये song play करेगा with the help of speaker, है ना. Yes. So क्या हुआ कि it accept data and instruction. ओके, यहाँ पे हमने इंस्ट्रक्शन दिया और उसने क्या किया, प्रोसेस किया. ओके, प्रोसेस देम अकॉर्डिंगली. ओके, अकॉर्डिंगली मीन्स इंस्ट्रक्शन गिवन बाय यूज़र. ओके, तो जैसा हमने कंप्यूटर को बोलते हैं वैसा वो काम करता है. इस दिस इज द वर्क ऑफ कंप्यूटर. ओके, यस. देन इट परफॉर्म थ्री फंक्शन लाइक इट टेक इनपुट, इट प्रोसेस एंड it give output. Okay, yes. Then in computer we have a hardware and we have a software. So what do you mean by hardware? Okay, the part of the computer which are hard, to which we can touch it and we can feel it. Okay, जिसको हम लोग छू सकते हैं और देख सकते हैं उसको बोलते हैं हम लोग कंप्यूटर हार्डवेयर. ओके, नाउ सॉफ्टवेयर. सॉफ्टवेयर क्या होता है, इसको हम लोग टच नहीं कर सकते, इसको छू नहीं सकते, ठीक है, इसको बस फील कर सकते हैं. जैसे कि अगर हमने सिस्टम में, लैपटॉप में या कंप्यूटर में हमने सॉन्ग या वीडियो को ओपन किया तो क्या होगा, हम लोग वीडियो को देख सकते हैं लेकिन उसको छू नहीं सकते हैं, ठीक है. वैसे सॉन्ग है, सॉन्ग को हम लोग सुन सकते हैं लेकिन उसको टच नहीं कर सकते, उसको देख नहीं सकते, ठीक है. तो इस जो सॉन्ग है, जो वीडियो है, जो सॉफ्टवेयर जो हमारे विंडो में चलता है, ठीक है, ये विंडो कैसे चलता है, बहुत सारे काम कैसे करता है, उसके अंदर सॉफ्टवेयर है, प्रोग्राम है, तो वो होता है सॉफ्टवेयर. ओके, यस. देन यस, सो कंप्यूटर में कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं, जैसे कि यहाँ पे कोई भी कंप्यूटर चलाने के लिए हमको फोर चीज़ों की ज़रूरत होती है, जैसे कि एक मॉनिटर की, एक सीपीयू की, एक कीबोर्ड की और एक माउस की. सो दीज आर द बेसिक ऑपरेटर्स. ओके, अब इसके साथ में एक्स्ट्रा चीज़ें भी होती हैं, म्यूजिक सिस्टम, देन दिस प्रिंटर सिस्टम, ओके, देन अदर सिस्टम, दिस स्कैनर एंड ऑल दिस थिंग्स. सो ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें, जो मेमोरी कार्ड होता है, ठीक है, तो जो एक्स्ट्रा चीज़ें कंप्यूटर से लगी होती हैं उसको बोलते हैं हम लोग पेरीफेरल्स. ओके, यस. सो बिसाइड दिस कंपोनेंट सम एडिशनल पार्ट्स कैन बी अटैच टू द कंप्यूटर एंड दोज आर कॉल्ड पेरीफेरल्स. ओके, यस. सो लेट्स मूव. ओके, सो इनपुट डिवाइसेस. सो व्हाट यू मीन बाय इनपुट डिवाइसेस? ओके, सो जो भी डिवाइसेस हैं जिसके हेल्प से हम लोग कंप्यूटर के अंदर कुछ चीज़ें डालते हैं, कुछ इनपुट डालते हैं, कुछ उसमें
करते हैं कंप्यूटर के अंदर कुछ काम करते हैं उसको बोलते हैं इनपुट डिवाइसेस. ओके, और वी कैन से द डिवाइसेस थ्रू विच वी यूजर इंटर डेटा इंस्ट्रक्शन आर कॉल्ड इनपुट डिवाइसेस. ओके यस, सो दीज इनपुट डिवाइसेस आर लाइक लाइट पेन, देन जॉयस्टिक, द बेस्ट एग्जाम्पल इज कीबोर्ड, स्कैनर, माइक, वेब कैम, डिजिटल कैमरा, माउस. ओके यस, सो ऑल दीज थिंग्स आर input devices. Okay, yes, then common input devices like keyboard. So this is your keyboard. Ek normal standard keyboard mein 104 keys hoti hain. Okay, yes, aur keyboard mein bahut sare type ki key hoti hain. Wo bahut sare types ki kya key hain, wo hain typing keys. Okay, typing keys jo bhi ye ABCD ya jo bhi numbers likhe hote hain usko bolte hain typing keys. Okay, usme number bhi hota hai aur अल्फ़ाबेट नंबर भी होता है. ठीक है, अल्फ़ाबेट कीज भी होता है. ओके, देन नेक्स्ट इज फंक्शनल की. ओके, नेक्स्ट इज फंक्शन की. ओके यस, सो ये भी जो होते हैं F1 से लेके F12 तक जो ये साइड में होते हैं कीबोर्ड के उसको बोलते हैं फंक्शनल की. ओके यस, देन नेविगेशन की. आपने इसमें देखा होगा एरो ऐसा बना होता है, एक डाउन साइड में, एक लेफ्ट साइड, एक राइट साइड और एक अप साइड. सो इसको बोलते हैं नेविगेशन की. नेविगेशन में उससे हम लोग नेविगेट करते हैं. ठीक है, और लास्ट है कंट्रोल की. ओके, सो कंट्रोल की ये सब जो रेड वाली जो भी है ये एक है कंट्रोल की. ओके यस, सो फोर टाइप की हो गई. एक हो गया टाइपिंग की, फंक्शनल की, कंट्रोल की, एंड वन मोर इज नेविगेशन की. ओके, नेविगेशन की. ओके, देन नेक्स्ट इज माउस. सो माउस इज ऑल्सो अ इनपुट डिवाइस. ओके, सो माउस के हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, स्क्रीन पे, कंप्यूटर के मॉनिटर पे कोई भी चीज़ को हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, इसको अप डाउन मूव कर सकते हैं. ठीक है, कोई भी फाइल को हम लोग ओपन कर सकते हैं, फाइल या फोल्डर को ओपन कर सकते हैं और ड्रॉ पिक्चर कर सकते हैं. ओके यस, देन माइक्रोफोन. सो ये माइक्रोफोन के हेल्प से व्हाट वी कैन डू विद द हेल्प ऑफ माइक्रोफोन, वी कैन रिकॉर्ड एनी साउंड. ओके यस, वी कैन रिकॉर्ड एनी साउंड इन टू द कंप्यूटर विद द हेल्प ऑफ दिस माइक. ओके, अ माइक्रोफोन इज यूज इन मेनी एप्लीकेशन लाइक सच एज. कहाँ कहाँ पर हम लोग माइक्रोफोन यूज कर सकते हैं, जैसे टेलीफोन अगर किसी से बात कर रहे हैं. ठीक है, और कहाँ पे यूज कर सकते हैं, कोई चीज़ रिकॉर्ड करने के लिए टेप रिकॉर्डर्स. ठीक है, कैराओके सिस्टम एंड यूजिंग हियरिंग एड्स. ओके, और कुछ सुनने के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं. ओके यस, द नेक्स्ट इज द अदर. व्हाट आर द अदर कॉमन इनपुट डिवाइसेस. सो इट इज़ अ टच पैड. सो जो भी लैपटॉप जो हम लोग यूज करते हैं, सो इन लैपटॉप वी डू नॉट हैव द सेपरेट कीबोर्ड एंड सेपरेट दिस माउस. सो इंस्टेड ऑफ माउस वी हैव अ टच पैड. ठीक है, ऐसा टच पैड होता है जिसपे हम लोग अपना फिंगर्स को ऐसा स्लाइड करके हम लोग कंप्यूटर के मॉनिटर पे हम लोग चीज़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं. ओके यस, सो दिस इज द टच पैड. द नेक्स्ट इज टच स्क्रीन. सो टच स्क्रीन जस्ट लाइक योर स्मार्टफोन, आपके मोबाइल जैसे टच स्क्रीन काम करता है. जैसे कि हम लोग मोबाइल को अपने फिंगर से टच करके चीज़ों को हैंडल करते हैं. सो इट इज वेरी मच सिमिलर, वही है टच स्क्रीन. ओके यस, सो टच स्क्रीन के हेल्प से हम लोग डायरेक्टली अपने फिंगर से हम लोग चीज़ों को पॉइंट आउट करते हैं और उसको यूज कर सकते हैं. कहाँ कहाँ पर यूज होता है, टैबलेट्स में, लैपटॉप में, ATM में, बहुत सारे लैपटॉप टच स्क्रीन भी वाले भी होते हैं. ठीक है, सेलफोन. ओके यस, देन लाइट पेन. लाइट पेन एक तरह का पेन ही होता है. ठीक है, एक तरह का पेन होता है. ठीक है, जिससे हम लोग स्क्रीन को टच कर सकते हैं. ओके यस, सो इट इज़ यूज टू ड्रॉ एनीथिंग. ओके, एंड इट इज़ यूज टू सेलेक्ट ऑब्जेक्ट्स. ओके, एंड विच इज़ डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन. ओके, जो भी स्क्रीन पे चीज़ें होती हैं, तो जो हम लोग यहाँ पे फिंगर से कर रहे थे वो यहाँ पे हम लोग सिंपली लाइट पेन से करते हैं. ठीक है यस, नाउ द स्कैनर. स्कैनर क्या होता है, इट इज़ अ डिवाइस विच स्कैन द टेक्स्ट. टेक्स्ट को स्कैन करके जो भी हार्ड कॉपी जो पेपर पर टेक्स्ट होता है उसको स्कैन करके वो डिजिटल फॉर्म में कंप्यूटर में कर देता है. ठीक है यस, जैसे आप बहुत बार स्कैन कराते हैं हम आपके फ़ोटो या कोई भी डॉक्यूमेंट्स. ठीक है यस, सो जो स्कैनर है वो थ्री टाइप्स के दिए हैं, लाइक फोर टाइप का एक्चुअली होता है लेकिन आपके टेक्स्ट बुक में थ्री टाइप का दिया है. द वन इज़ अ सिंपल फ्लैट बेड. ओके, यहाँ पे यू कैन सी फ्लैट बेड. तो इसमें एक ऐसा शीट होती है, एक फ्लैट कलर का फ्लैट होता है, ग्लास होता है, जिसपे हम लोग डॉक्यूमेंट रखते हैं और इसके ऊपर एक कवरिंग होता है. ठीक है, तो इसके नीचे डिवाइस होती है, इसके अंदर इक्विपमेंट्स लगे होते हैं जो उसको स्कैन करते हैं, उसको रीड करते हैं. ओके, देन नेक्स्ट इज अ शीट फेड स्कैनर.
ठीक है। तो एक इस तरह का स्कैनर होता है, इसको बोलते हैं शीट फेड स्कैनर। उसके बाद होता है एक हैंड हेल्ड स्कैनर जो कि समथिंग लुक लुक लाइक दिस। ओके, सो जब भी आप सुपर मार्केट जाते हैं तो जो भी आइटम्स आप खरीदते हैं, ठीक है, जब सपोज आपने चिप्स खरीदा या शूज़ खरीदा या क्लॉथ खरीदा, तो उस पर ऐसे बारकोड लगा होता है, ठीक है, ऐसे ब्लैक कलर का, तो उसको ये रीड करने के लिए काम होता है। तो ये भी एक तरह का स्कैनर है। ओके, यस। देन नेक्स्ट इज डिजिटल कैमरा। सो डिजिटल कैमरा का यूज़ करके वी कैन टेक द पिक्चर्स। ओके, वी कैन शूट द वीडियो, वीडियो बना सकते हैं, पिक्चर्स ले सकते हैं। ओके, और फिर उसको हम लोग कंप्यूटर में डाल के उसको एडिट कर सकते हैं। ओके, वी कैन एडिट और प्रिंट विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर। ओके, देन नेक्स्ट इज वेब कैमरा। सो जो भी आज हम व्हाट्सएप और व्हाट्सएप के थ्रू हम लोग जो भी वीडियो कॉलिंग करते हैं, इन वेरी अर्ली डेज, जो पहले के जब इतना फ़ोन स्मार्ट नहीं थे, तो हम लोग कंप्यूटर के हेल्प से जो वेब कैमरा है उनका यूज करके हम लोग लाइव चैट करते थे या इमेजेस लिए जाते थे, ठीक है। यस, सो अ वेब कैमरा इज़ अ डिवाइस कनेक्टेड टू द कंप्यूटर फॉर कैप्चरिंग इमेजेस एंड फॉर लाइव वीडियोस। ओके, यस, सो दैट वाज थिंग। ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज आस्क। यू हैव सम क्वेश्चन, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, प्लीज़ ट्राई टू आंसर देम। व्हाट आर इनपुट डिवाइसेस, देन व्हाट इज सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर। ओके, देन नेम फाइव इनपुट डिवाइसेस, देन व्हाट आर द थ्री टाइप्स ऑफ सॉरी व्हाट आर द टाइप्स ऑफ कीज इन कीबोर्ड्स। सो देर आर फोर, नेविगेशन, देन कंट्रोल की, फंक्शनल की, ओके, देन अल्फा न्यूमरिक की। ओके, यस, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू सो मच, कीप स्टडिंग, बाय बाय।